पियांशी टीनसेट एंड वेल्डिंग वर्क, ग्राम निमसाड़िया। प्रोपराइटर राजेंद्र चौरे। मोबाइल नंबर 9098929043। दूसरा नंबर 9575334931। चौरे जी निमसाड़िया वाले। चौरे जी की नहीं, ये है ना चौधरी चमार है, मोनू चौधरी। ये मोनू चौधरी। सामान तो होगा एक टोर का करने। मैं भी कसबा ले रहा हूँ, तो मोनू कस रहा हूँ 2 मिनट के लिए ना, फिर कसवा रहा हूँ मैं। हैं मैं तो सब बीनते जा रहा हूँ, तुम तो चेहरों करना जार कर।